हाँ सर जी, आपका नाम क्या है? अशोक। थोड़ा जोर से बोलो। अशोक। अशोक, गांव कौन सा है सर? लांबा कोटला। है? लांबा कोटला। आपको क्या प्रॉब्लम थी सर? सांस की। सांस की। कितने साल से? 4-5 साल से। 4-5 साल से। आपने क्या कहाँ कहाँ दिखाया था? बहुत से डॉक्टरों हो गया। जैसे कहाँ कहाँ पर? चिड़ावा, झुंझुनू, जयपुर। जयपुर। तो आपने क्या लिया, उन डॉक्टर ने क्या दिया आपको? कैप्सूल खींचने के लिए। हाँ, कितने टाइम खींचते थे आप कैप्सूल? दोनों टाइम। दोनों टाइम। और भी दवाई ले रहे थे? और भी दवाई साथ में। अच्छा, उसमें कोई आराम नहीं आया आपको? बस कुछ राहत मिल जाती, फिर बस ऐसा लगा। तो कैप्सूल लेने से क्या? हाँ, छाती में भारीपन हो गया। हाँ, और क्या प्रॉब्लम होती थी आपको? पैरों में जलन। हाँ। उसके बाद में मैंने ये चालू की। अच्छा, ये क्या टर्मिक ऑयल लिया आपने? हाँ, और क्या लिया सर इसके साथ में? इसके साथ में तुलसा लिया। हाँ, और? और साथ में कैप्सूल लिया। हाँ। और साथ में ये कैप्सूल लिया। अच्छा। इनसे मेरे को राहत मिली। हाँ, और अभी आप कैप्सूल चूस रहे हो क्या, वो जो इन 400? वो एक टाइम। पहले दोनों टाइम लेते थे? हाँ। अब एक टाइम ले लिया? अब एक टाइम। मतलब अब फेफड़ों में और जलन में क्या फ़र्क लग रहा बहुत राहत मिली है। है? जलन ख़त्म हो गई आपके पैरों पाँव की में? जलन खत्म हो गई। और कैप्सूल एक टाइम का कर दिया? एक टाइम कर दिया। तो आप इससे मतलब इस जूस से संतुष्ट हो या डॉक्टर वाली दवाइयों से संतुष्ट हो? इस जूस से संतुष्ट हूँ। आपकी अंग्रेजी दवाएं कम हो रही है इसको आधी लेने हो से? गई। आधी हो गई। और आप इसका बेटर समझ रहे हो? हाँ, इसको बेहतर। तो आप इसको कंटिन्यू रखोगे ना? हाँ, बराबर चलेंगे। बराबर चलोगे तो आपको उम्मीद क्या लग रही है कि आपके दोनों वो कैप्सूल ख़त्म हो जाएंगे ना? हाँ, मुझको पूरा उम्मीद है कि ख़त्म हो जाएगी। चलो बढ़िया है, आपको मतलब इससे राहत अच्छी लग रही है। थैंक यू सर।